अगर मैं कहूँ कि दुनिया में एक ऐसी जगह है जहाँ आसमान को बिजली गिराने की लत है, यकीन नहीं हुआ? ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। दुनिया में एक जगह ऐसी भी है जहाँ साल में सैकड़ों बार बिजली गिरती है। वहाँ के लोगों का हाल कुछ ऐसा होता है, जैसे ही बादल आते हैं लोग कहते हैं, भाई आज छाता नहीं, हेलमेट लेकर निकलो। और अगर कोई बोले मुझे बारिश बहुत पसंद है, तो वहाँ के लोग जवाब देते हैं, पहले बिजली से मिल लो। लेकिन सच में ये दुनिया की सबसे ज्यादा बिजली गिरने वाली जगहों में से एक मानी जाती है। दुनिया सच में अजीब और मजेदार तथ्यों से भरी हुई है।